قال الله تعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بعد الجود والكرم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله ألف ألف مرة اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أما بعد حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ نے فضائل اعمال میں ایک حدیث لکھی ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی اس حدیث کے روایت فرماتے ہیں کہ اللہ نبی کریم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاص مخصوص فرشتے مقرر فرمائے ہوئے ہیں اپنے فرشتوں کے اندر جن کی ڈیوٹی اور کام یہ ہے کہ دنیا کے اندر وہ گھومتے رہتے ہیں, ہر وقت ان کا کام ہے کہ وہ ہر وقت گھومتے رہتے ہیں, تلاش کرتے ہیں جیسے کسی بندے کو تلاش کرتے ہیں. اور وہ کس کی تلاش کرتے ہیں؟ وہ ان لوگوں کو تلاش کرتے ہیں جو کسی جگہ جمع ہو کر اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں. جب انہیں ایسی جماعت مل جاتی ہے جو اللہ کے ذکر میں مشغول ہے تو پھر دوسرے فرشتے کو فرشتے آواز مارتے ہیں, آ جاؤ آ جاؤ, جس مقصد کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا ہوا ہے, ڈیوٹی دی ہے, وہ جماعت ہمیں مل گئی ہے. سبحان اللہ. تو وہ دوڑتی اور بھاگتے فرشتے جو ہیں اس جماعت کی طرف چلتے ہیں. حدیث میں ہے کہ اس قدر فرشتے جمع ہو جاتے ہیں ان ذکر کرنے والوں کے ارد گرد اوپر نیچے کہ آسمان تک فرشتے ہی فرشتے ہوتے ہیں. سبحان اللہ. جب ذکر ختم ہوتا ہے تو فرشتے واپس جاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ خبیر اور بصیر ہے, لیکن ان سے دریافت کرتے ہیں کہ بھئی آپ کہاں سے آئے؟ تو کہتے ہیں کہ بھئی اللہ تعالیٰ جہاں تم نے بھیجا تھا وہیں سے واپس آئے ہیں اور اپنے مقصد کو پا کر واپس آئے ہیں. ہم نے ایک ایسی جماعت کو دیکھا جو تیرا ذکر کر رہی تھی, تجھے یاد کر رہی تھی, جب اللہ تعالیٰ کے سامنے گفتگو ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اچھا تم نے ایسے لوگوں کو دیکھا فلاں فلاں مقام پر بولٹن کی ایک مسجد میں بیٹھ کر الحمدللہ اللہ کو یاد کر رہے تھے. وہ لوگ بتاتے ہیں, جگہ پوری بتاتے ہیں, مسجد بھی بتائیں گے بولٹن کی انشاءاللہ, آدمی کا نام بھی لیں گے, کون ذکر کرا رہا تھا, کون ذکر میں بیٹھے تھے. اللہ کے پاس پوری رپورٹ جاتی ہے کہ وہ تو بھائی فرشتے ہیں, ان کی ڈیوٹی لگائی ہے, وہ تو کچھ چیز چھپائیں گے تھوڑی, انہیں تو پورا جا کے رپورٹ دینی ہے. فلاں آدمی تھا, فلاں آدمی تھا, فلاں آدمی تھا, فلاں صاحب ذکر کرا رہے تھے, فلاں صاحب سن رہے تھے. حدیث سے فضائل اعمال میں روز پڑھتے ہیں الحمد اللہ کے فضل تعلیم میں پڑھتے ہیں, اللہ کا فضل تعلیم ہوتی ہے ہمارے. تو پھر اللہ تعالیٰ کہتا اچھا وہ تھے لوگ. جی ہاں, اب یہ ذرا سوچیں کہ اللہ کا دربار ہو, فرشتے ہماری وہاں گفتگو کر رہے ہوں اور اللہ کا وہ پسندیدہ عمل بتایا جا رہا جو اللہ کو پسند ہے. اچھا ذکر کر رہے تھے, وہ ذکر میرا کیوں کر رہے تھے؟ بڑا عجیب سوال اللہ پاک کا. دیکھیں کیا انہوں نے مجھے دیکھا؟ یاد تو اس کو کیا جاتا ہے, تعریفیں تو اس کی جاتی ہیں, اور ذکر تو ایک محبت کی چیز ہے. جس کو محبت جس سے ہوگی وہی اس کو یاد کرے گا, جس کو محبت نہیں ہوگی اس سے بھاگے گا. بالکل قوی سے ایک چیز ہے. یہ سوال بتا رہا ہے کہ ذکر کرنے والوں کو اللہ سے واقعی محبت ہوتی ہے.
अल्लाह ताला उनके दिलों में अपनी मोहब्बत को वाकई पैदा फरमा देते हैं। तो ये एक रिपीट की अल्लाह पाक ने बात कि जिक्र करने की वजह क्या है उनकी, जो लोग ये जिक्र करते हैं मेरा और अल्लाह के जिक्र में बैठते हैं, इसकी वजह क्या है? तो इस सवाल पे वो चीज़ नजर आती है, तो वजह यही है वो मुझे क्यों याद कर रहे थे अल्लाह ताला कहते हैं मुझे देखा ही नहीं उन्होंने, अभी तो मुझे कहाँ देखा उन्होंने, पता ही नहीं। तो बिन देखे अल्लाह से, अल्लाह सुभान व तआला किसी के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करते हुए इंसान क्या होगा, मुझे बताएं सुभान अल्लाह। तो वो जिक्र करना जो है एक निशानी ये बताती है कि उस शख्स के अंदर अल्लाह की मोहब्बत पैदा होना शुरू हो गई है। सुभान अल्लाह। जिस दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत पैदा शुरू हो जाएगी तो वो दिल जो है खुद ब खुद अल्लाह के जिक्र की तरफ रागिब हो जाए। कितने उसको आप रोकेंगे वो रुकेगा नहीं, कितनी मना करें मना नहीं होगा, क्योंकि मोहब्बत एक ऐसी चीज है जो सुनती नहीं है, इश्क जो सुनता नहीं है उसने वो करना ही होता है काम। तो ये जिक्र इस सवाल नुकता है निकलता है कि भाई अल्लाह ने पूछा कि अच्छा फिर मुझे देखा ही नहीं, उन्हें क्यों याद कर रहे हैं? तो फिर खुद ही अल्लाह ताला कहते हैं अगर वो मुझे देख रहे हैं तो फिर क्या करते, सुभान अल्लाह, कि तभी मुझे देखा ही नहीं है तो इतनी मोहब्बत तूने तो पैदा की अल्लाह ताला, हम इस काबिल कहाँ थे, हमें क्या पता था, ये मोहब्बत तो तेरी पैदा की गई है सुभान अल्लाह। बोलो सुभान अल्लाह। ना जिक्र में क्यों बैठते, हम भी कहीं दुकान पर खड़े रहते, हम भी कहीं बातें करने लगते, हम किसी तरफ निकल जाते, वो कौन करीम जात है जिसने अल्हम्दुलिल्लाह दिले को खींच कर चलते चलते फिर किसी को खींचा कि बैठ तो यहाँ बैठ, कितना करम फरमाया अल्लाह सुभान ताला ने। अच्छा अल्लाह ताला कहा मुझे देख लेते वो, फिर तो बात ही कुछ और हो जाती, बल्ले ही बल्ले जाता, फिर तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर तो मोहब्बत का सवाल ही पैदा ना हो इंसान को। तो बिन देखे उनको इतनी मोहब्बत होगी इस जैसे अल्लाह को देख इंसान मोहब्बत करता है, ये जिक्र की सिफत है दोस्त। फिर कहते हैं अच्छा भाई मांग क्या रहे थे मुझसे, अल्लाह ताला वो तुझसे जन्नत तलब कर रहे थे, तेरे बंदे हैं उन्होंने जन्नतों की तारीफ कुरान में सुनी, लोगों से सुनी, बातें लोगों से सुनी, वॉइस से सुना, मजमे में सुना, तालीम में सुना, लोगों की चलते फिरते तकीरों में बातें सुनी जन्नत की, तुम्हें ख्वाहिश पैदा हो गई। कहते अच्छा जन्नत मांग तो रहे, ये भी मोहब्बत की दलील है, हमने जन्नत को देखा नहीं, जन्नत को मांगते हैं क्योंकि हम जानते हैं वहाँ क्या होंगे, महल्लात होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत बीवी होंगी, चलती नहरें होंगी, सब सुनते हैं तो शौक बढ़ता है ना। मुझे एक बच्चे का वाकई याद आता है, छोटे से एक बच्चा तकरीबन 4 साल का होगा, तो एक टीचर ने मुझे उस्तानी थी उन्होंने मुझे बताया, आज तक नहीं भूलता वाकई, कई दफ़ा सुना चुका हूँ। वो बच्चों को जैसे उस्तानी बताती हैं टीचर भाई जन्नत ऐसी होगी ऐसी होगी, तो वो अपने बच्चों को बता रही कि भाई जन्नत में ऐसे होंगे इतनी चीज़ें होंगी, खूब उसने किसे सुने, तो छोटा सा बच्चा था उंगरा था, तो कहना लेट्स गो देन व्हाट आर यू वेटिंग फॉर, इतनी इश्तियाक बढ़ गया बच्चे के अंदर। तो ये अहादीस, ये तालीम, ये तबलीग, ये बुलाना लोगों को, ये इश्तियाल बढ़ाता है इंसान को, ये शौक बढ़ाता है इंसान को, ये चीज़ें क्या है शौक पैदा करती हैं। तो सबसे बड़ा शौक तो अल्लाह ने खुद ही पैदा कर दिया कुरान देकर हमें, जो कुरान जो अल्लाह ने किस्से बताए हैं, ये चीज़ें बताई हैं, ये जन्नत के किस्से जो आ रहे हैं जो हमें बताए, तो अल्लाह ताला के कुरान है, इसमें क्या है कि वो हमारे जिस वक्त हम पढ़ते हैं सूरह रहमान पढ़े तो शौक बढ़ता है अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ों का कि भाई इस चीज़ को हम भी जाएं, हम भी जन्नत मांगें। तो अल्लाह ने ये सवाल किया, तो पता ही चलता है कि जिक्र करने वालों के अंदर अल्लाह सुभान व तआला की तमाम चीज़ों का शौक जो अल्लाह पैदा करना चाहता है वो उसमें पैदा हो जाता है उनके अंदर। ईमान की निशानी है दोस्तों। तो फिर क्या होता है, अच्छा क्यों भाई जन्नत क्यों मांग रहे थे, देखा कि जी जन्नत तो देखी तो नहीं उन्होंने, और देख लें कहते फिर तो बेतहाशा उसका आशिक हो जाए जन्नत के, तो कौन बर्दाश्त कर सकता है ये चीज़ें देख कर, फिर दुनिया को कौन देखेगा। अच्छा और क्या मांग, अल्लाह ताला वो जहन्नुम से पनाह मांग रहे थे, जहन्नुम से पनाह मांग रहे थे। अब ये भी एक चीज़ अल्लाह ताला ने कुरान में बताया, वाकयात हम सुनते हैं कि कितनी नफरत पैदा होती है उस जगह जाने से, कितनी नफरत पैदा होती है, लेकिन जहन्नुम की वजह क्या है, गुनाह है। जहन्नुम की वजह क्या बनती है, गुनाह बनते हैं। तो ये एक बेहतरीन इसमें नुकता देखें कितना खूबसूरत है जिक्र करने वालों की तरफ, एक तो इश्तियाक जन्नत का अल्लाह की मोहब्बत का बड़ा, और दूसरी तरफ क्या वो क्या करते हैं, वो जहन्नुम से पनाह मांगते हैं, गोया कि अल्लाह का जिक्र करने के बाद उनके अंदर जो जहन्नुम तरफ ले जाने वाली चीज़ें यानी गुनाह, वो नफरत हो जाती है उनसे, में उनसे नफरत हो जाती है, वो कभी नमाज तरक नहीं करेंगे, नफरत हो जाएगी, कभी जमात तरक नहीं करेंगे, कभी वो झूठ नहीं बोलेंगे, कभी किसी साथ ज्यादती नहीं करेंगे, कभी किसी को मारेंगे नहीं, किसी के साथ खत्म नहीं करेंगे। ये क्या चीज़ सिफत पैदा करता है, अल्लाह का जिक्र पैदा करता है। क्या पता इनमें क्यों क्या था कि जी जहन्नुम से तो बेहतर नफरत हो चुकी थी, जाहिर है
हम जब गलती करते हैं तो गुनाह करते हैं तो उस वक्त हमें जहन्नुम प्यारी नजर आती होगी, तभी तो हम करते हैं कि भाई इस चीज के बाद हम जाना गए, हम जब किस नमाज छोड़ेंगे तो हमें जाना गए नमाज छोड़ने के बाद, जरा फैसला करें कि नमाज छोड़ने के बाद जन्नत जाएंगे नहीं। इसके पता चलता है कि जिस वक्त हम नमाज को तर्क कर रहे हैं, नमाज को छोड़ रहे हैं, तो हम कहाँ किस तरफ किससे मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, जहन्नुम से कर रहे हैं, जन्नत से नहीं कर रहे, किससे कर रहे हैं, जहन्नुम से कर रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा मर्ज है, इस मर्ज को तो निकालना होगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जिक्र वाले क्या करते हैं कि जब अल्लाह का जिक्र इंसान शुरू करता है तो जिक्र करने के साथ ये सिफत उसमें पैदा हो जाती है कि उसको गुनाहों से नफरत खत्म होना शुरू हो जाती है, तो वो जहन्नुम से नफरत बन जाती है इंसान। जब जहन्नुम से नफरत बन जाएगी तो वो अफाल ही नहीं करेगा, वो फेल ही नहीं करेगा जो जहन्नुम की तरफ उसको लेकर जाएगी। अच्छा ये भी हुआ, अल्लाह ताला कहते हैं ये बातें हो गई, अल्लाह ताला का अच्छा फरिश्तो अब तुम गवाह हो जाओ, भाई तुम्हें गवाह बनाता हूँ। अल्लाह ताला ने कहा कि ये सब कुछ वो लोग कर रहे थे अल्लाह का जिक्र के साथ, ये सब कुछ उनको मिल रहा था, तो मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ और गवाह कहता हूँ कि मैंने इन सबको बख्श दिया। यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह ये हदीस इसलिए आपके सामने पेश की कि रमज़ान की रातों में सुबह और शाम अल्हम्दुलिल्लाह चलते फिरते पाबंदी से इस जमात को अल्लाह ताला ने शर्फ बख्शा कि हर सुबह और हर शाम हमें जमा अल्लाह के फजल करम से हमें ये मजालिस नसीब हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो शुक्राने के तौर पर मैं आपको कह रहा हूँ कि कितना बड़ा अल्लाह ने यह अमल हमें करने की तौफीक अता फरमाई कि सुबह शाम हम इस अमल के अंदर बैठे जिसके ये इनामात अल्लाह ताला ने अता फरमाए। हज़रत शिद्दात रहमतुल्लाह अलैह फिर फजाइल अमाल समझ के लिए हदीस पेश कर रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मुस्तनद किताब है, हज़रत शेख की लिखी हुई किताब है। शिद्दात रहमतुल्लाह अलैह रवायत फरमाते हैं, अबादर रज़ियल्लाहु तआला से हदीस रवायत फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए एक दफ़ा और आपने साहबा को बुलाया और फिर सवाल किया कि तुम्हें कोई अजनबी तो नहीं है, यानी कोई ऐसा आदमी तो नहीं खैर। साहबा ने कहा कि आज अजीब फेल हो रहा है, ये कौन सा फेल हो सकता है। कहा जी या रसूल अल्लाह ये तो है तो कोई आदमी नहीं है, ऐसा नजर तो कोई नहीं आता, कोई नहीं है। कहता है उसको निकाल दो। तो पता यहाँ चलता है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के जिक्र की मजालिस में अहले दिल ही बैठ सकते हैं, जिनके दिल में अल्लाह की मोहब्बत होगी, जो मोहब्बत रखते होंगे, जो नीयत साफ रखते होंगे और जिनको ये सब चीज़ें चाहिए होती हैं कि हमें हमारे से गुनाह भी ख़त्म हो, हमें जन्नत भी नसीब हो, अल्लाह ताला का क़ुर्ब और मोहब्बत भी नसीब हो, तो ये मजालिस खालिस उन्हीं लोगों की रहती है जो उनको तरक्की अता फरमाती है, या इसी किस्म के लोग अल्लाह के जिस मस्जिद में बैठते हैं गैर नहीं आ सकते। गैरों को अल्लाह आने ही देता, जिनके दिल में शौक ही नहीं है तो उनको क्यों लाएगा अल्लाह के जिक्र में, दत्कार देता है दूर से, फरिश्ते पका देते हैं उनको, नफरत पैदा करते हैं उनके दिल में, उनके दिलों में नफरत पैदा कर देते हैं, अल्लाह के जिक्र से नफरत हो जाती है। एक हदीस में मफहूम ऐसा है कि किसी देखना हो कि अल्लाह से बोगस किसको, अल्लाह से मोहब्बत किसको है, तो वो देख लेगा जिक्र कौन करता है और जिक्र कौन नहीं करता। सुभानअल्लाह, निशानी रख के अल्लाह पाक, जिक्र इतनी बड़ी चीज है। तो फिर क्या उन्होंने कहा कि हज़रत शिद्दात रहमतुल्लाह पहले हदीस बात मानते हैं हदीस हज़रत शेख ने पेश की, अल्लाह सुनकर सब कोई अजनबी तो नहीं है, फरमाया यहाँ कोई अजनबी नहीं है। फरमाया अच्छा दरवाज़ा बंद कर दो, तख्लिया कर दो, जिस तरह लाइटें बंद करते हैं जिक्र के लिए, यह हदीस बताती है। या कोई ऐसी चीज़ करता है आदमी अकेला बैठता है ताकि अल्लाह का जिक्र किया जाए, तो ये क्या है, ये बतौर इलाज किया जाता है कि रुजू अल्लाह बढ़े। ये क्या है कि ताकि अल्लाह की तरफ जो हम ये फेल करें जिक्र करें कि ऐसी इबादत है कि बिल्कुल इंसान तनाव की जितना करता है सिमट के करता है उसी कदर इसमें अल्लाह का जिक्र में मजा आता है। हमें नबी ने सिखाई सारी बातें, हमारे नबी साहब ने बताई हैं सारी बातें, कि जिक्र का तरीका बताया जा रहा है। आपने दरवाज़ा बंद करो, दरवाज़ा बंद कर दिया, अब हमें जिक्र, हमें सब हाथ उठाओ, ये एक इश्तेहार की बात की, शौक़ और ज़ौक़ की बात है जो सूफिया कलाम के अंदर चीज़ होती है कि जिस वक्त अल्लाह ताला के जिक्र में इंसान मस्त होता है तो बास औकात इतना इश्तियाक और शौक इंसान में बढ़ जाता है, वो बेकरार होकर कभी हाथ ऐसे करता है कभी ऐसे करता है, तो ये उसकी कैफियत के इजहार है। एक तो बनावट होती है और एक असल होती है, लेकिन क्या बताया गया इस हदीस में कि ये कैफियतें क्योंकि अल्लाह का जिक्र इतना बुलंद है कि वो कुर्ब पे जा रहा होता है। जैसे एक हदीस में कि जब बंदा कोई अल्लाह का ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र करता है तो आसमानों के सारे दरवाजे खोल दिए जाते हैं, ये फजाइल हदीस है, सारे आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और अर्श तक पहुंच जाता है अगर वो गुनाहों से महफूज हो।
बड़े बड़े गुनाहों से बचे। ये जिक्र की कैफियात हैं दोस्तों, ये असरात हैं अल्लाह के जिक्र के इंसान के अंदर पैदा होते हैं। अल्लाह की मोहब्बत की जज्ब आता है तो कभी हाथ ऐसे हो जाते हैं, ये कभी ऐसे झूम जाता है, या कभी ऐसे हाथ उठ जाते हैं, तो ये कोई खिलाफ शरीयत नहीं, हदीस साबित करती है। अल्लाह के नबी पहले करके हाथ उठाओ, सहाबा ने इश्तियाक के साथ ऊपर हाथ उठा दिए, हाथ उठाया था उनको, फिर आपने तलकीन की। तलकीन कहते हैं कि आपने उनको जिक्र पहले पढ़ा और फिर उन्होंने पीछे आपके जिक्र पढ़ा, इसको कहते हैं तलकीन जिक्र। फिर आपने तकीन फरमाई कि सब लोग मेरे पीछे पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह, पढ़े जरा, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, याद है, जमने भी की है। तो उन्होंने क्या कहा सहाबा से कि इस तरह हाथ उठाए और सब लोग क्या पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो सहाबा कहा अल्हम्दुलिल्लाह, वो तो क्या लोग थे आप, हमारा उनके ईमान क्या थे, उनकी मोहब्बत क्या थी, और जिक्र कराने वाले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, शेख वो हो, और जमात सहाबा की हो, और हदीसों में आता हो तो सहाबा फरिश्ते उतरते हैं, तो मुझे बताएं क्या कैफियत होगी, क्या हाल होगी। सोच के इंसान के जिस्म के अंदर रोटे खड़े हो जाते हैं, नबी एक इंसान जिक्र फरमा रहे हैं, सहाबा की जमात जिक्र कर रही है, दरवाजे बंद हुआ है और जिक्र है ला इलाहा इल्लल्लाह का। ये जिक्र जब खत्म हुआ, जिक्र खत्म हुआ, तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, जाओ अल्लाह ने तुम सबको मगफरत कर दी, बख्श दी। अल्लाह सुब्हान व तआला ने ये अमल हमें पूरे रमज़ान करने की तौफीक नसीब फरमाई, बोले अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह और शाम बाकायदगी से मेरे मौला ने सेहत दिया, ईमान दिया, कर्म किया, फजल किया, सुबहानअल्लाह। हज़ारों गुनाहों के बावजूद, हज़ारों गुनाह और कोताहियों के बावजूद मेरे मौला ने किस तरह, इतनी थकन, वक्त था ही कुछ नहीं, होता ही कुछ नहीं था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इतना, अल्लाह अपने नेक काम के वक्त को ऐसा बढ़ा देते हैं कि आराम से जिक्र भी होता था, खुल के जिक्र करते थे, आराम से जाके फिर नफिल भी अदा होते थे, आराम से सहरी भी करते थे, और बिल्कुल तरोताज़ा होने के बाद फिर वही जिक्र शुरू हो जाता था। बोले सुबहानअल्लाह। ये सब उस रात का करम है जिसको बख्शना चाहती है, जिसके दर्जे बुलंद करना चाहती है, जिससे मोहब्बत बढ़ाना चाहती है, जिसको अपने करीब लाना चाहती है, उसको ऐसे अमालों से तौफीक देना शुरू कर देती है अल्लाह के साथ। तो अल्लाह ने हमें ये भी करना था फरमाया, वस्ब नफ्स का माल लदीन यदुन रब्बहुम, कुरान एक आयत है कुरान की सूरह काफ में, फिर ये फजाइल अमाल से अल्हम्दुलिल्लाह ये हदीस आपकी खिदमत पेश करूँ, जो रोज़ हम तालीम में अल्हम्दुलिल्लाह सुनते हैं कि तालीम के अल्हम्दुलिल्लाह ये नूर है, अक्स हैं जो वहाँ से हमें नसीब हुए हैं, ये फायदा होता है, इंसान को बैठना चाहिए ऐसी चीज़ों के अंदर। बस फिर नफ्सा का माल लजीन है रब, कौन की आयत है, तो शेख ने फजाइल अमाल में ये जम्मर है जिक्र के अंदर ये आयत नकल फरमाई है, जिक्र के अब बाप के अंदर ये आयत आ रही है। फरमाते हैं कि नबी पाक साहब हुजरे में थे, अपने घर शरीफ में थे, तो ये आयत उतरी, वस्पन नफ्स का माल लजीन रह, कि मेरे महबूब आप उन लोगों के साथ बैठे जाकर जो सुबह शाम मेरा जिक्र करते हैं। नबी हमें एकदम उठे, कहने ये कौन लोग हैं जिसके बारे में अम्माबुल अंबिया को कहा जा रहा है कि आप उनके जाकर तशरीफ रखें, उनके पास जाएं, ये अंदाजा लगाएं कि कितनी बड़ी बात अल्लाह की, जिस तरह कह दिया जाए, फर्ज करें कि बादशाह है, जैसे यहाँ बहुत बड़ा यहाँ का जो बादशाह है मुझे पता नहीं, उस बादशाह को कह दे जाओ भाई बोलते हैं या प्रेस्टन में फला आदमी है उसके पास जाकर तुमने ये बात करनी है, वो कहेगा ये आदमी कौन है, मुझे बादशाह कहेगा मुझे उस आदमी के पास भेजा जा रहा है, कितना बड़ा आदमी होगा, कौन होगा, तो सोचें ये तो दुनिया की बात है, इमामुल अंबिया को भेजा जा रहा है कि जाओ उन लोगों के साथ बैठे, बस फिर नफ्स का आप उनके साथ बैठा कीजिए, आप तशरीफ रखें उनके साथ जाकर। तो अंबिया नबी ये कौन सी जमात पैदा होगी, क्या अमल कर रहे हैं, कौन लोग हैं, आप फौरन घर से निकले, तो तशरीफ ले गए, सबसे बड़ी जगह तो मुसलमानों की तलाश करनी तो कहाँ होता है, जब अल्लाह की तरफ से आएगी बात कि भाई उसको वहां तलाश करो, तो बताओ जौक आपका क्या था, कहाँ होगा, घर में होगा वो, या किसी हुजरे में बैठा होगा, या किसी बाजार पे खड़ा होगा, जाहिर एकदम ये होगा कि मुझे अब कहा जाए एक मौलाना साहब तशरीफ लाए हुए हैं तो वो आपसे मुलाकात करना चाहते हैं, तो मैं क्या जाऊँगा उनसे मिलने के लिए, नाऊज़ बिल्लाह किसी दुकान पे खड़ा हो जाऊँगा, या बाजार में तलाश करूँगा, मैं फौरन कहाँ आऊँगा, मस्जिद जिगरी में आऊँगा, कौन से मौलाना साहब हैं, कहाँ आऊँगा मैं, तो नाम औहदे की नस्बत होती है। तो जब नबी पाक में ये उतरी तो ये देखें कितना स्टेटस है अल्लाह का जिक्र करने वालों का। तो अल्लाह के नबी कहीं तलाश करने नहीं गए, फरमाई ऐसी जमात जो होगी जिसके लिए अल्लाह ताला मुझे भेज रहे हैं, जिसके लिए मुझे अल्लाह ताला भेज रहे हैं, तो ये इतनी कीमती बड़े लोग होंगे कि सिवाय इनका मस्कन, इनकी जगह मस्जिद के अलावा कोई हो ही नहीं सकता। तो यहां बताया जाता है कि जिक्र और मस्जिद ये ऐसे मुंसलिक हैं एक दूसरे के साथ अल्हम्दुलिल्लाह, कि मसाजिद आबादी अल्लाह के जिक्र के साथ होती है, जैसे कुरान के अंदर एक पूरी आयत है, इससे बड़ा भी कोई जालिम होगा,
अल्लाह ताला कहता है कि इससे बड़ा भी कोई जुल्म करने वाला शख्स होगा कि जो मस्जिदों से अल्लाह का जिक्र करने से मेरे मस्जिद से इंसान को रोके, उसकी दुनिया और आखिरत अल्लाह ताला कहता है सजा की है, दुनिया और आखिरत में उसको बर्बाद तबाह कर दिया जाएगा ऐसे शख्स को जो इस किस्म की बातें करे कि मस्जिद से अल्लाह के जिक्र को रोका जाएगा। कुरान है, कोई हाफिज तो है ना, है या नहीं, हम असल में कुरान कह रहा है इससे बड़ा जालिम, यानी जालिम उससे बड़ा जालिम हो सकता है शख्स जो अल्लाह के जिक्र से, कहां से, किसी हुजरे से नहीं, किसी दुकान से नहीं, किसी मकान से नहीं, खालिस अल्लाह ने कुरान में ऐलान फरमाया है कि अगर मस्जिद से किसी अल्लाह के जिक्र को रोका जाएगा, किसी शख्स जमात को, किसी इंसान को, वो बनी उसी शान के लिए, ये तो वो लोग हैं जो मस्जिद के आबाद करते हैं अपने अल्लाह के जिक्र के साथ मस्जिद में। अगर कोई इसको रोकेगा सोचेगा भी, अल्लाह कहता है कि ठीक है दुनिया और आखिरत में उसको मैं बर्बाद कर दूंगा, दुनिया और आखिरत में बर्बादी कर दी जाएगी, और बीच में भी है इसकी सजा। तो कहां पहुंचे नबी पाक अकरम, तशरीफ कहां ले गए, फौरन तशरीफ ले गए मस्जिद में, ताल्लुक ही जिक्र वालों को मस्जिद के साथ होगा, तो फौरन आप गए, देखा कौन सी जमात है, कहां है, तो देखा एक जमात जो बैठी थी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के जिक्र मशगूल थी, आप उनके साथ बैठे तो तुम लोग क्या करो, तो अदब से उनका हाल खराब हो गया, अल्लाह के नबी आ गए हमारे पास, कहते यार सुना हम तो अल्लाह को याद कर रहे हैं, एक बार हदीस में ऐसा मफहूम मिलता है, तो अल्लाह के नबी क्या सुभान अल्लाह ये मुबारक है अल्लाह का जिक्र करने वाले कितनी बड़ी खुशी हुई है, अल्लाह के नबी ने एकदम अल्हम्दुलिल्लाह तारीफ ज़ात की जिसने मेरी उम्मत में ऐसे लोग पैदा फरमा दिए, सुभान अल्लाह, आपकी तो मेरी उम्मत ने क़यामत तक तो इशारा है, जिक्र करने वालों ये क़यामत तक का इशारा है तुम्हारे लिए, याद रखो ऐसे इशारा फरमाए कि मेरी उम्मत में ऐसे लोग फरमा दिए कि जिनके पास मुझे बैठने का हुक्म दिया गया, सुभान अल्लाह कितना बड़ा एजाज है अल्लाह का जिक्र करना, ये अल्लाह के करम और फजल से ये एजाज भी हमें अल्हम्दुलिल्लाह नसीब फरमाया कि हमने अल्लाह का जिक्र किया, तो इसमें भी हम लोग शामिल हो गए, तो ये अल्लाह का जिक्र है, लेकिन हमेशा क्या चीज़ याद रखें, दीन का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है, शैतान है, नमाज पढ़ने आएंगे आपको कौन रोकेगा, शैतान, कोई वसवसा डाल देगा, कोई चीज रुकावट डाल देगा, कोई आपको बंद करेगा, बात सुनने, जब भी आप दीन के किसी काम के लिए उठेंगे, जमात में आप जाना चाहते हैं, आप कहते हैं भी मैं एक चिल्ला लगा दूं, कोई नहीं रोकेगा, घर वाले आपको नहीं रोकेंगे, सबसे पहले आपका नफ्स रोका आपको रोकेगा, इसलिए तरकीब दी जाती है बिठा कर, नफ्स रोकेगा नहीं यार साल देगा बड़ा मुश्किल हो जाएगा, 40 दिन बड़े लोग जाते हैं रमजान जाते हैं माशाल्लाह जमात में जाने को 40 दिन लगा, खुशी के साथ वापिस आते हैं और चेहरे नूरा नूर होते हैं और हम सुस्ते में बैठे रहते हैं, हम क्यों नहीं गए, तो किसने रोका, साथ वाले ने, इसने नहीं, इंसान का नफ्स इंसान को रोकता है, शैतान इंसान को रोकता है, हर नेक अमल याद रखना, तो जब भी कोई नेक अमल अरूज पे चलेगा, अल्लाह के पसंदीदा नेक अमल चलेगा, तो दूसरी चीज का जरूर ख्याल रखना कि अटैक जरूर होगा शैतान का, नफ्स का, वो जरूर आपको रोकेगा, और अजीब अजीब शक्लों के सामने आपको शैतान शक्लें बनाता रहता है, याद रख शैतान अजीब शक्लों के बाद आएगा, जिस वक्त अल्लाह के दीन से जो कुरान हदीस अकाबरीन से साबित हो रही हो और कोई उससे आपको रोकने की कोशिश करे और आप रुक जाए, तो समझे शैतान की उर्दू में चलेगी, वो शैतान हो गया, अगर वो अपने नफ्स को तोड़कर अपने वजूद को तोड़कर और शैतान की बात तोड़कर उस अमल पे चला गया, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो अल्लाह के करीब हो गया, ये होता है हर फेल में जब नेक अमल इंसान अख्तियार करता है उसमें ये काम होता है कि रुकावटें आती हैं, लेकिन महबूबीन रब वो होते हैं, अल्लाह को मंजिल पाने वाले लोग वही होते हैं, और इसीलिए कि तकलीफ के साथ जब कोई इंसान अमल करता है उसमें अल्लाह ताला उनके दर्जात को बढ़ा देते हैं, रिश्तों में थोड़ी मिलती हैं चीज़ें कि वो ये तो भाई ये हो जाएगा, इन तकलीफों को इंसान बर्दाश्त नहीं करता, इसी अल्लाह वाले ने पूछा कि आप कैसी जिंदगी गुजारते हैं, तो उन्होंने बड़ा खूबसूरत शेर पढ़ा, शेर में जवाब दिया कि ख्याल यार से वाबस्ता खुद से बेगाने, बस एक धुन है चले जा रहे हैं दीवाने, कि हमें किसी का फिक्र तो आई नहीं, हमें तो एक से मोहब्बत हो चुकी है, हमने अपना एक महबूब बना लिया है, हम तो हमारा तो एक महबूब बन गया है, वो कौन है अल्लाह, क्या ख्याल यार से वाबस्ता हमें तो किसी से कोई काम नहीं, कोई कुछ कहे गालियां दे जूते मारे कुछ करे, हम तो हमें कोई किसी के सरोकार नहीं, हमने तो एक अपना महबूब बना लिया, बस हमारा तो ख्याल क्या है, ख्यालों को खत्म करके हर चीज को खत्म करके बस एक धुन है चले दार जीवन है, हमारे तो एक धुन बन चुकी है कि बस हम तो अल्लाह की याद में लगे ही रहते हैं, फिक्र नहीं हमें किसी के जो कुछ भी हो, ये मोहब्बत भी अल्लाह ताला सुभान ताला पैदा फरमा देते हैं, तो इन सारे हदीसों से साबित हुआ, देखें हदीस शद्दाद बिन अबादा से साबित क्या हुआ कि ये इज्तमाई जिक्र साबित हो गया, जामे असूल के अंदर हदीस की शरह में आया है, खुद हदीस शेख हदीस लिखते हैं फायदे के अंदर कि जामे असूल के से जामे असूल लिखा है कि इस
इस हदीस से कि जब नबी तशरीफ लाए किवाड़ को बंद किया और जिक्र किया, ये साबित हो गया, इज्तिमाई जिक्र साबित हो गया, तलकीन जिक्र साबित हो गया कि एक जिक्र करे दूसरे कराए, ये बिल्कुल जायज है, जिक्र जामे रसूल के अंदर लिखा हुआ है। अच्छा, दूसरी चीज वस्फ नफ्स का अमल है, ये कुरान साबित कर रहा है कि नबी तशरीफ, ये साबित हो गया कि मस्जिद के अंदर जिक्र करना ये साबित है, हदीस से भी साबित हो गया, कुरान से भी साबित हो गया। बात समझ रहे आप? तो हम जब शैतान किसी चीज से रोके, नफ्स किसी चीज से रोके, जो दीन पे आप चलने वाले हैं, तो हमारा एक ही सहारा है, याद रखें, एक सहारा आप लेंगे और किसी चीज से भी आप उसको खत्म नहीं कर सकते, शैतान को आप नहीं मार सकते, नफ्स को नहीं मार सकते, उससे बचने का एक ही सहारा है, एकदम सुन्नत और शरीयत की तरफ दौड़े। इसकी सुन्नत क्या है और शरीयत क्या है, कुरान का हदीस का इसका हुक्म क्या है, जैसे वो आपको दलील मिल जाए फिर बेगाने हो जाए, फिर फुक करने की जरूरत ही कोई नहीं, बस फिर अल्हम्दुलिल्लाह जो काम कर रहे हैं उस काम पे लगे रहें, उससे फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं। ये चंद अहादीस जो आपकी खिदमत पेश की अपने ज़ौक के साथ, क्यों, हाय रमज़ान चला गया, ये जो कलमात हम पढ़ेंगे अब नहीं पढ़ सकेंगे, वो सवाब हमें नहीं मिल सकेगा, जो आज सुबहानअल्लाह हम कहेंगे वो हमें बस चंद घंटों के बाद ये ख़त्म हो जाएंगी। फरिश्ते अपने पैक कर रहे हैं सामान सारे, वक्त बहुत थोड़ा रह गया, फरिश्ते सामान पैक कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सब जा रहे हैं। बाज अल्लाह के बुजुर्गों ने कश्म में देखा है रमज़ान में, देखते हैं कि जैसे जैसे सूरज गुरूब होना शुरू होता है तो जो रमज़ान के खास फरिश्ते उतरते हैं, जो पढ़ेंगे अपने शुरू में, हमें उलमा कराम ने बताई थी ये बातें, हमने पढ़ी थी फ़ज़ाइल अमाल में, हदीस में तालीम पढ़ी थी, तो बेचारे रमज़ान की रात शुरू होती है तो फरिश्ते उतरते हैं, तो वो फरिश्ते यहाँ रहते हैं 30 दिन तक यहाँ रहते हैं, वो बस मेहमान होते हैं, तो देखते हैं अपने बाकायदा बिस्तर विषय होते हैं और ये सब चीज़ें देख रहे हैं, भाई तलावत कुरान कौन कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और कोई क्या अमल कर रहा है, कोई कैसे कर रहा है, सबको देखते हैं और उनके साथ बैठते हैं, उनके साथ जिक्र करते हैं, उनके साथ कुरान की तलावतें करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये सब जा रहा है हमारे पास। 30 दिन हवा की तरह उड़ के चले गए, पता भी ना चला अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला हमारी टूटी फूटी इबादत को कबूल फरमा ले। तो ये आखिरी लम्हात हैं, ये आखिरी लम्हात हैं। सुभान अल्लाह, मुझे याद है कि रमज़ान शुरू हुआ था तो उस दिन भी हम अल्लाह का जिक्र कर रहे थे। कैसे करम फरमाते हैं, हमारी इब्तदा भी किससे थी, अल्लाह के जिक्र के साथ थी, इतने बड़े फेर के साथ जिसकी हदीस मैंने आपको सुनाई, और आज रमज़ान जा रहा है चंद घंटों के बाद, आज भी अल्लाह को याद करते हैं। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि जब हम असल इस दुनिया से जा रहे हों तब भी अल्लाह का जिक्र करते हुए जाए, हमारे ज़बान पर ला इलाहा इल्लल्लाह और अल्लाह ही हो अल्लाह के फजल से, और यही पढ़ते हों अल्लाह का जिक्र करते हुए जाएँ। ये चंद घड़ी हैं दोस्तों, इस घड़ी के अंदर फरिश्ते जब जा रहे होंगे और जब ये हम अल्लाह का जिक्र शुरू करेंगे तो इन सारी हदीसों को नज़र में रखें कि जाते जाते फिर वो दूसरे फरिश्तों को देखेंगे कि अब जिक्र के फरिश्ते उतर रहे हैं जमात के लिए, सुबहानअल्लाह, जिक्र के फरिश्ते आ रहे होंगे और ये रमज़ान के फरिश्ते जा रहे होंगे। तो मेरे भाइयों, रमज़ान तो जा रहा है, बड़ी बड़ी खूबसूरत यादें हमें छोड़ के जा रहा है। किसी घर में आप रहें कुछ दिन रहें तो सोबत का बड़ा असर होता है। किसी के पास आपके जहर हैं, उसको सिगरेट पीने की आदत है, गंदी आदत है, आप उसके पास जाकर कुछ दिन रहेंगे 5-6 दिन तो कम से कम उसकी खुशबू आपको पसंद होना शुरू हो जाएगी, वरना तो खतरा तो यह है कि शायद वो भी टोटे उठा के पीना शुरू कर दे, वो भी लग जाएगा, चलो हम भी देखते हैं पैसे क्या है, कोई हुक्का पी जाए तो वो इसको शौक हो जाता है कि देखें यार हम हुक्का देखें पी के क्या है। मुझे याद है कि हमारे एक बुजुर्ग थे, मतलब मोहल्ले के थे, उनके हम टांगे शांगे दबाते थे तो उनको हुक्का पीते थे, तो उनके बैठने बैठने लगे तो जब उड़ के चले जाते तो हम भी कभी एक दो सुट्टा मार लेते थे हुक्के का उस शौक के अंदर। तो ये सोबत के असर होता है कि जब इंसान जाता है तो कुछ आदत उसमें छोड़ जाता है। तो जिस रमज़ान ने 30 दिन हमें सोबत दी हो, सुबहानअल्लाह, 30 दिन जिसके साथ हम रहे हों, क्या क्या चीज़ें हमारी छोड़ा गया, झूठ हम नहीं बोलते थे, गिबतें हम नहीं करते थे, जाहिर है रोज़ा जो रहता, झूठ हम नहीं बोलते थे, निगाहों की हिफाजत हम करते थे, गाने बजाने सब चीज़ों से हम बचते थे, और अल्हम्दुलिल्लाह एहतियात करते थे, नमाजों की तरफ हम भागते थे, तालीम की तरफ हम भागते थे, नेक सोबतों में हम बैठते थे, तस्बीहात को हम करते थे, तलावत कुरान अल्हम्दुलिल्लाह किसी 5 किसी 6 किसी 10 कुरानों को ख़त्म किया, ये भी करते थे, तस्बीहात भी करते थे, और बहुत से नेक सदकात करते थे, मसाजिद में पैसे देते थे, ये करते थे या नहीं भाई? ये किसकी सोबत थी? रमज़ान की सोबत थी। तो अब 30 दिन के बाद वो जा रहा है तो रंग चढ़ा गया हमारे पे, तो अब हमें क्या करना है, इस सोबत को हमें छोड़ना नहीं है, ये जो आदतें पड़ गई हैं जो हमें रमज़ान दे गया है इसको तर्क नहीं करें वरना बेवफाई हो जाएगी, कि अगली दफ़ा रमज़ान जो टाटा कर देगा कि भाई तुमने मेरी जो पहले कदर नहीं की तो अब मैं तुम्हें वो इनाम नहीं दे के जाऊँगी जो पिछली दफ़ा तुम्हें दे के गया। इस रमज़ान ने अगर हमें मोतकिफ़ कर दिया, एहतकाम में बिठा दिया और हमने इन आदात को जारी रखा, इससे खूबसूरत हमें इंशाल्लाह एतकाफ अता फरमाएगा। तो अगर अच्छा इससे बेहतर रमज़ान लेना है नेक्स्ट रमज़ान,
अगर इससे अच्छा रमजान हमने गुजारना है तो उसके लिए लाजिम है कि ये जो चीजें हमें आदत डाली हैं इन तमाम चीजों को इतना ना करें। मिसाल के तौर पर यह है कि हम 5 कुरान पढ़ते हैं तो ऐसा ना पढ़ें, मैं तो यहां तक कहता हूं कि 1 रुकू पढ़ लें ताकि वो लिंक तो रहे, 1 रुकू पढ़ लें वो तलावत कुरान में आ जाएगी। भाई आप नहीं सुबह शाम जिक्र में आ सकते हैं, आए तो कम से कम हफ्ते में जो जिक्र होता है उसमें आ जाए ताकि वो आदत तो लगी रहे कि रमजान हमें पता चले कि मैंने इनको आदत दी थी। झूठ, गिबत, जलन, बोगस, कीना, कितनी बड़ी बीमारी है। इन बीमारियों के साथ तो कोई हमारी ना तलावत कुरान हो सकती है, ना उमरा हो सकता है, ना हज हो सकता है। ये अंदर कीना भरा हो आपके तो वो क्या उम्र है। कीना उसको कहते हैं, तारीफ की कीना उसको कहते हैं, सुन ले बीमारियां बड़ी अजीब है। कीना कहते हैं कि दिल के अंदर किसी से नफरत रखे और प्लानिंग करना उसको बर्बाद करने की, उसको तबाह करने, इसको कहते हैं कीना। उस कीना के साथ क्या तलावत कुरान, क्या हज, क्या उम्रे, क्या सिजदे। तो रमजान कहता है खबरदार अगर कीना है तो तूने रोजा क्या रखा है, तो हमने उससे ही परहेज किया अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने करना चाहा, और जिन्होंने नहीं किया तो अल्लाह को जो रमजान में नहीं कर सका वो सारी जिंदगी कीना में मुतला रहता है, वो शख्स उसी काम पे लगा रहता है, फिर उसका हबीब बन जाती है। तो जो गुनाह हमने रमजान में अल्हम्दुलिल्लाह नहीं छोड़े और रमजान को इस तरह गुजारा है, ये तो बहुत बड़ा खतरा है कि जो रमजान में भी ना गुजार सका उसके साथ तो वो बाकी दिनों में कैसे गुजारेगा। तो सारी जिंदगी सजा उसको मिलती है, सारी जिंदगी वो ये काम करता रहेगा, प्लानिंग करता रहेगा, फितने पैदा करता रहेगा, क्योंकि रमजान से ये काम किया है ना, कीना जो किया उसने, जो गिबतें का सारे दिन रमजान गिबतें करता रहेगा। अल्लाह ताला सोचे हमें इन चीजों से माफ फरमाए। अभी भी रमजान चला गया है, किसी ने कोई ऐसी हरकत की है, याद रखें ये फिर सारी जिंदगी ऐसी गुजरेगी उस शख्स जिसने कीना किया है, फतने फलाए हैं, लोगों के खिलाफ कार्रवाइयां की हैं, इसको क्या गीबतें की हैं, बुराई की है, सब कुछ की है, इबादतें काम नहीं आती। ये अंदर की जब तक सफाई नहीं होगी ये लोई पुत काम नहीं आता है, ये लिप पुत जो हम कर लेते हैं ये काम नहीं आता है। अल्लाह तो कल्ब को देखता है, इंसान के अंदर को देखता है। तो अभी भी वक्त है, चंद घंटे बाकी हैं। महबूबाना, दोस्ताना, हमददाना मैं ये मैसेज देता हूँ, खुद अपने लिए लेता हूँ कि अगर हमने ये काम रमजान में किया है, अभी रमजान मौजूद है, फौरन तौबा कर ले आदमी ताकि जिंदगी हमारी बर्बाद ना हो जाए। फौरन तौबा कर ले, ताला मैंने इसकी गीबत की थी, मैं माफी चाहता हूँ, मैंने इसके साथ कीना किया था, मैंने प्लानिंग की थी, मैंने फला फला चीज को बर्बाद करना चाहता था, मैं फितने मचाना चाहता था। अपने आप को जस्टिफाई करे, और जो अपने आप को जस्टिफाई नहीं करता, अपने आप को नहीं पहचानता, एसेस नहीं करता, वो मुतकब्बिर और किबर करने वाला होता है, वो सबसे बड़ा जालिम शख्स होता है दुनिया के अंदर, जो अपनी गलती को मानते हुए रमजान में ना माने, रमजान की घड़ी में तस्लीम ना करे कि मैं जालिम हूं, मैंने जुल्म किया है, मैंने झूठ बोला है, मैंने फला इंसान से ज्यादती की है, मैंने उसको बदनाम करने की कोशिश की है, मैंने उसको तबाह करने की कोशिश की है, मेरे दिल में इसका नफरत है, जिसके दिलों के अंदर चीज है, और वो फिर तस्लीम भी नहीं करता इस चीज को। सुभान अल्लाह, अल्लाह कहता है ये मुतकब्बिर शख्स है, और मुतकब्बिर की सजा यह है जो मुतकब्बिर हो उसके साथ किबर के साथ मिलो, मुतकब्बिर होकर साथ मिलो, खबरदार जो ऐसे इंसान की इज्जत भी की जाए अल्लाह मैं पसंद नहीं करता, उसकी इज्जत के लिए अल्लाह ताला मना दी, खबरदार किसी अहदे की वजह से उसकी इज्जत करना भी नागवारा समझाती है, क्योंकि मुतकब्बिर शख्स इसने अपने आप को नहीं पहचान लिया, अल्लाह के मुकाबले आके खड़ा हो गया। तो ये हम इंसान हैं, गलती होती हैं, बंदे हैं, इसलिए मैं जरा रिमाइंड करा रहा हूँ कि रमजान जा रहा है, अगर हमने इससे ये गलतियां हो गई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा फजल, अभी चंद घंटे बाकी हैं, फौरन हाथ उठाएं, अल्लाह करीम अभी भी फरिश्ते मौजूद हैं, अल्लाह के दरबार खुले हैं, चंद घंटों के बाद ये सब लपेट दिया जाएगा सामान जिसकी बहाने हमने 30 दिन ड्यूटी है। दोस्तों फौरन अल्लाह के हजूर में हाथ उठा दें, अल्लाह ताला मैंने किसी के खिलाफ प्लानिंग की है, किसी को बदनाम करना चाहता था, किसी को मैं धोखा देना चाहता था, किसी के साथ फ्रॉड मैंने किया था, किसी के साथ जुल्म मैंने किया था, किसी के साथ गिबत मैंने की थी, किसी को गाली मैंने दी थी, किसी की बर्बादी मैं चाहता था, मौला मैं तस्लीम करता हूँ अपनी गलती को, तू मालिक है खालिक है, तू अंदर जानता है, मैं तुझसे क्या छुपाऊँ, ये तो सबसे बड़ा किबर हो जाएगा, मैं तो फिरौन बन जाऊँगा, वो जो ये नहीं करता वाकई फिरौन बन जाता, मैं तो फिरौन बन जाऊँगा, खुद अपनी गलती को मैं पहचानता, अल्लाह सुब्हानहू तआला तो मेरी गलतियों को दूर कर दे, हाँ मुझसे गलती हुई है, इंशाल्लाह पाक साफ हो जाएगा, और रमजान तो क्या उसको जिंदगी पूरी मिल जाएगी अल्लाह के फजल से, करेंगे भाई। ये सब कुछ इसीलिए है, अब ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह आखिरी टच पे चलते हैं, कि जो आदतें हैं पढ़ी हैं कुरान की, जमात में जाने की, तालीम की, ये सब अच्छी आदतें डाली हैं ना रमजान ने हमें, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस सब को हमने लेके चलना है, थोड़ा थोड़ा हो लेकिन छोड़ना नहीं है, तर्क नहीं करना है, इन तमाम चीज़ों को लेकर चलना है, मस्जिद से मुंसलिक करना है, पूरी जमातों में हमने पहुंचना है, कोशिश करनी है अल्हम्दुलिल्लाह कि काम से फारिग होकर हमें जमात मिल रही है, बाकी जमात की तरफ नमाज नहीं छोड़नी, फजर की नमाज की तरफ आना सुस्ती नहीं करनी है, जब ये सब चीज़ें करेंगे शुक्र तुम लासी धंधा कहूँ, अल्लाह ताला कहता है कि तूने मेरे इस रमज़ान का शुक्र किया, आज रमज़ान में इससे बेहतर रमज़ान दूँ,
मेरे दर्जात को इससे बेहतर करूंगा, इससे ऊंचा तेरा कर दूंगा। और इसमें एक खुशखबरी यह है कि अगर हम मर भी गए, अल्लाह का वादा तो हक है, हम मर गए इस रमजान में, लेकिन हमने शुक्र अदा कर दिया, हमने एक गुनाह भी छोड़ दिया रमजान शुक्र, तो क्या है इस वादे के हम तो मर गए, तो शुक्र तुम यजीद आप हमें अच्छा रमजान कहाँ मिलेगा। अल्लाह फरमाता है कि अच्छा रमजान दुनिया में नहीं, वादा तो मेरा हक है, तू मेरे पास पहुंच गया है, अब मैं तुझे यही तुझे उससे अच्छा इनाम अता फरमा दूंगा, तो मिलेगा जरूर इनाम, वो जन्नत में मिलेगा इनाम अल्लाह का शुक्र करने का। दोस्तों अल्लाह ताला मुझे आपको तौफीक में पाए, आपको थोड़ी देर अंदर आखिर लम्हात हैं, अल्लाह को याद करते हैं, जिक्र करते हैं, बहुत टूटे दिल से अपने महबूब अल्लाह को याद करो भैया, ये बहुत बड़ी चीज़ है, अल्लाह ने जिक्र दे दिया, अल्लाह ने अपनी याद दे दी, और कितना बड़ा इनाम है कि इन चाहती घड़ियों में आप सुबहानअल्लाह कह रहे हैं, हस्मुल्लाह पढ़ रहे हैं, लाल वाला कुत पढ़ रहे हैं, अल्लाह की तस्बीहात कर रहे हैं। मुझे बताओ कि सारी दुनिया की नेमतें और सल्तनतें एक तरफ रख दी जाएं, लेकिन इन घड़ियों का कोई मुकाबला हो सकता है? इस एक सादत का आप मुझे बताएं कि मुकाबला हो सकता है? आप तसव्वुर करें, रमजान जा रहे हैं और इंसान जिक्र कर रहे हैं, रो रहे हैं अल्लाह की याद के अंदर, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, कितने करम है अल्लाह के, हम ना शुक्र ना बने बल्कि शुक्र गुजार बनते बने अल्लाह ताला के। चलें ऋषि पढ़ लें, अल्लाह मुसल्लम।